सर्दी के मौसम शुरू होते हैं शरीर पर कई तरीके के बदलाव देखने को मिलते हैं। बदलाव के साथ खान पान पर भी इसका असर पड़ता है। इसके चलते सेहत पर बुरा असर देखने को मिल जाता है। खान पान में आई गड़बड़ी के कारण खांसी होने की शिकायत ज्यादा बढ़ जाती है। लेकिन फिर भी कई लोग शरीर पर हो रहे इन बदलाव से अनजान रहते हैं। उन्हें उस समय सबसे पहले जरूरी चिकित्सक से उचित परामर्श लेने की, जिससे सेहत पर हुए बदलाव से जल्द छुटकारा मिल सके। दवाइयों के साथ आज हम आपको कुछ घरेलू उपाय भी बताएंगे जिससे सांस फूलना, बलगम, मुंह का सूखना जैसी समस्या से छुटकारा पा सके। अनार के छिलके का इस तरीके से करें प्रयोग। अनार सेहत के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। अनार में ऐसे कई पोषक तत्व मौजूद होते हैं जिससे सेहत पर इसका अच्छा प्रभाव देखने का मिलता है। गुणों से भरपूर अनार के बहुत से फायदे हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि खांसी से राहत पाने में इसके छिलके भी बहुत कारगर हैं? तो आइए जानते हैं। अनार के छिलकों को धूप में सुखाकर बारीक पीस लें। सुबह शाम रोजाना अनार के छिलके का चूर्ण 1 से 1 छोटा चम्मच खाएं। आप इसे चाय या फिर गुनगुने पानी के साथ भी सेवन कर सकते हैं।